यदि आप खांसी और कफ से संबंधित समस्या से परेशान हैं, तो चरक संहिता चिकित्सा स्थान अध्याय 8 राजयक्ष्मा चिकित्सा अध्याय का यह फार्मूला वैद्य के निर्देशन में लेना आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। सितोपला तुगाक्षीरी पिप्पली बहुला त्वचा अंत्यादुर्ध्वम द्विगुणितम लेहयेत क्षौद्र सर्पिषा चूर्णम व प्राशयेदेतच्छ्वास का सक्ष्यापहम सुप्त जिह्वारोचकितम मंदाग्निम पार्श्वशूलिनम हस्तपादांसदाहेषु ज्वरे रक्ते तथोर्ध्वगे। अर्थ: मिश्री, वंशलोचन, बड्डी पीपर, छोटी इलायची का दाना, दालचीनी इन 5 द्रव्यों को पहले से अंतिम तक दुगुनी मात्रा में लेकर अच्छी तरह छानकर चूर्ण बनाकर मधु और घृत में मिलाकर चाटन कराना चाहिए। कमेंट बॉक्स में इस चूर्ण का नाम लिखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो शेयर करें। आयुष दर्पण के इस पेज को फॉलो करें